अंदर रहो, बार बार आओ, चेन खराब हो जाएगा। फिर अब अंदर ही रहो, जब अंदर रहना तय किया। चलो। अरे चिक्की वाह, अरे चिक्की का हाउस कितना बढ़िया है। अरे चिक्की वाह, ओके, अब सो जाओ अपने घर में। अरे चिक्की वाह वाह। अब गिरोगी भट्टे से फिसल के। सीधे बैठ जाओ, बैठ के खेलो, बैठ। हाय यही करती रहेंगी पूरे टाइम। वाह, कितना सुंदर घर है बेबी का। तो परी आ जाएंगी, इन दोनों को बहुत मजा रहेगा, आराम से खेलेंगी। कौन? परी